गणेश बप्पा को गुड़ का भोग विशेष प्रिय है, जो हम मोदक, पूरनपोली और चिक्की में देते हैं। तो गुड़ के बहुत सारे कॉम्बिनेशन हैं, पीनट के साथ, कोकोनट के साथ, चने के साथ, घी के साथ, जो हमारी हेल्थ को इम्प्रूव करते हैं। एक आज कोल्ड कफ फ्लू के लिए एक आयुर्वेदिक एक होम रेमेडी में अभी आपको बताती हूँ। गुड़ प्लस सूंठ पाउडर प्लस उसके साथ हनी या फिर घी का कॉम्बिनेशन आप लेते हैं तो आपकी सर्दी खांसी की समस्या ज़रूर कम होती है। तो इस टिप को आप ज़रूर ट्राई करिए और अगर ये इफेक्टिव है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। गणपति बप्पा मोरया।